हेलो बच्चों, चलिए आज आप लोगों को यूकेजी की इंग्लिश की बुक पढ़ाते हैं। आपको इंग्लिश का सेकंड लेसन। इससे पहले हम लोग इंग्लिश का फर्स्ट लेसन पढ़ चुके हैं। आज हम लोग इंग्लिश का सेकंड लेसन पढ़ेंगे यूकेजी क्लास का। ये आपने पढ़ चुके हैं और इसका आपको एक एक करके टोटल वर्ड मीनिंग भी आपको याद होनी चाहिए। ए फॉर एरोप्लेन, बी फॉर बॉल, ये सारी चीज़ें। ठीक, आज चलिए हम लोग पढ़ेंगे लेसन 2 साउंड ऑफ ए का साउंड हमको पढ़ना है। किस चीज का साउंड? ए का साउंड। साउंड ऑफ ए एज ए बैट, एज इन बैट। बैट मीन्स बल्ला या फिर जो भी बोलते हो आप। कैट, रैट, हैट, इन सब में आपका क्या आ रहा है? ए साउंड आ रहा है। क्या आ रहा है? ए साउंड। फैट, मैट, पैट, सैट। चले फिर यहां पर भी साउंड ऑफ ए एज इन वान में वान, फान, मान, मैन, कैन, पैन, टैन, रैन, बैन, ये सारी चीजें में आपका क्या आ रहा है जी? ए साउंड आ रहा है वैन के अकॉर्डिंग। साउंड ऑफ ए एज इन टैप के अकॉर्डिंग चलिए देखते हैं किसका साउंड? ए का ही साउंड। टैप मीन्स नल। कैप, मैप मीन्स नक्शा। नैप, सैप, गैप, लैप, टैप, इन सारी चीजों में आपका किस चीज का साउंड आ रहा है? ए का। किस चीज का साउंड आ रहा है? ए का। हमको इसको प्रैक्टिस करनी है, जोर जोर से बोलना है आपको, और जोर जोर से बोल के आपको ये सारी चीजें मतलब साउंड का ए का साउंड आपको उच्चारण करना है, बोलना है, स्पीकिंग करना है, बहुत तेज जोर जोर से बोल के। क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्लास में हम आपको इसके आगे फिर पढ़ाएंगे।